अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको 3x3, 4x4, 5x5 और 6x6 के डोनट पैटर्न बनाने का तरीका बताता हूँ। इसमें आपने मिडल लेयर मूव करनी है और जो हम आगे बढ़ते जाएंगे तो बाकी लेयर्स का मैं बताता जाऊँगा। आपने लेयर को क्लॉकवाइज मूव करना है फर्स्ट गो में, फिर पूरे क्यूब को क्लॉकवाइज मूव करना है। ये करते जाएं आप जब तक एक डोनट पैटर्न ना बन जाए। एंड हेयर यू गो, आपके सामने डोनट पैटर्न इसका बन गया है। अभी हम इसका 4x4 का करते हैं। 4x4 में आपने मिडिल वाली 2 लेयर्स मूव करनी है क्लॉकवाइज, और फिर पूरे क्यूब को क्लॉकवाइज, फिर 2 मिडिल वाली लेयर्स, एंड कीप ऑन डूइंग दैट। और ये इसका डोनट पैटर्न बना। नाउ 5x5, 5x5 और 6x6 में इनसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग पैटर्न बनेंगे। देखते जाइए। मिडिल लेयर क्लॉकवाइज, मिडिल लेयर क्लॉकवाइज, क्यूब क्लॉकवाइज, मिडिल लेयर क्लॉकवाइज, क्यूब क्लॉकवाइज, मिडिल लेयर क्लॉकवाइज, क्यूब क्लॉकवाइज। इस स्मॉल डोनट बन गया है। अब हम दोनों तरफ से सेकंड लेयर को इसके ऊपर मूव करेंगे। और ये देखें, ब्यूटीफुल पैटर्न। नाउ 6x6, इसमें भी पहले सेंटर वाली 2 लेयर्स मूव करेंगे। सिंगल हम जो ऑड हैं जैसे 5, 7, 3 इसमें सिंगल मिडल कर सकते हैं, बट 4, 6 एंड 8 में मिडल वाली 2 लेयर मूव करनी है। सो हेयर फर्स्ट डोनट इज मेड। अब सेकंड के लिए हम करते हैं ये देखें। So now have a look on 3x3, 4x4, 5x5 and 6x6। अब इनको रिवर्स करने का तरीका बता देता हूँ। सिर्फ 3x3 और 5x5 में, बाकी सबका सेम होगा। जो आउटर बाउंड्री है उसको आपने मूव करना है टुवर्ड्स द सेम कलर सेंटर। जैसे ये वाइट है तो हमने वाइट का सेंटर ढूंढना है। सो दिस इज़ वाइट सेंटर। सो हमने इसको उस साइड पे मूव करना है। अब जो मूव करने के बाद कलर है उस कलर को उसके सेंटर की तरफ मूव करना है। जैसे ऑरेंज है, ये साइड से ऑरेंज का सेंटर हमें ढूंढना है। ये इस पॉइंट पे आपको खुद ही आइडिया हो जाएगा कि इसको करेक्ट करने के लिए पूरी लेयर हमने किधर मूव करनी है। जैसे ऑरेंज है तो ऑरेंज को ऑरेंज में मूव करें एंड कीप ऑन लुकिंग। ब्लू इधर नहीं जाएगी, इधर जाएगी, और ये दोबारा ठीक हो गया। इस तरह जैसे लेट्स सी दिस इज़ येलो, सो हमने येलो का सेंटर ढूंढना है। ये येलो का सेंटर है। अब जो 2 कलर्स हैं बाकी, पिंक का सेंटर ढूंढना है। नो नो नो, दिस वन। अब इसको पिंक कलर की तरफ मूव करना है। अब पिंक बार में मूव करनी है, ब्लू बार में, और ये क्लियर है। अब अगेन ये वाला सेंटर भी करना है तो हम इसको इस तरह नहीं करना बल्कि इसको इस तरफ मूव करना है। ऑरेंज, लुक फॉर ग्रीन बार इन ग्रीन बार, येलो बार इन येलो। सो ये आज का ट्यूटोरियल। थैंक यू।